एक खरगोश था। एक दिन वह एक पेड़ के नीचे सो रहा था। उसे गहरी नींद आ गई। अचानक जोर से आवाज हुई, धम। धम सुना तो वह नींद से चौंक गया। उसने सोचा, अरे यह क्या हो गया? इतने जोर की आवाज, हो ना हो आसमान गिर गया है। खरगोश बहुत डर गया था और वह वहाँ से बहुत तेजी से भागा। लोमड़ी ने खरगोश को तेजी से भागते हुए देखा। उसने आवाज़ दी, खरगोश भाई, क्यों भागे जा रहे हो? बताओ तो। खरगोश आफत में हुआ। बोला, बहन भागो, तुम भी भागो, आसमान गिर रहा है, आसमान गिर रहा है। लोमड़ी ने सुना, वह भी डर गई और भागने लगी। आगे आगे खरगोश और पीछे पीछे लोमड़ी। भालू ने दोनों को भागते हुए देखा और उनसे पूछा, भागे भागे कहाँ जा रहे हो? कोई नहीं रुकता। लोमड़ी भागते भागते बोली, भालू भैया, तुम भी भागो, देखते नहीं हो आसमान गिर गया है। भालू ने सोचा, खरगोश भागा जा रहा है, लोमड़ी भी नहीं रुक रही है, दोनों बहुत डरे लगते हैं। सचमुच ही आसमान गिर रहा है। भालू भी डर गया, वह भी भागने लगा। आगे आगे खरगोश, उसके पीछे लोमड़ी और सबसे पीछे भालू। आगे जाकर हाथी ने तीनों को भागते हुए देखा। उसने भालू को टोका, भालू भाई, तुम तीनों कहाँ भागे जा रहे हो? भालू ने भागते भागते कहा, अजी भागो हाथी भाई, तुम भी भागो, आसमान गिर रहा है। हाथी था तो मोटा तगड़ा और ढील ढोल भी बहुत थी, बड़ा भी बहुत था। भालू की बात सुनकर डर गया और वह भी ठुमक ठुमक भागने लगा। चारों ही भाग रहे थे, तभी शेर मिला। शेर ने जोर से दहाड़ लगाई, सबके सब कहाँ भागे जा रहे हो? रुको, बताओ क्या बात हुई है। चारों ही रुक गए। हाथी ने कहा, महाराज, आसमान गिर रहा है, आप भी भागो। शेर दहाड़ा, क्या कह रहे हो? किसने देखा है आसमान गिर रहा है? हाथी, तुमने देखा है? हाथी सिर हिलाकर बोला, भालू ने देखा है, मुझे तो भालू ने ही बताया है। शेर ने भालू की ओर देखा। भालू बोला, मुझसे तो लोमड़ी ने कहा था। अब की बार शेर और जोर से दहाड़ा। उसने लोमड़ी से पूछा, कहाँ गिरा है आसमान? लोमड़ी ने खरगोश की तरफ देखा। अब शेर ने खरगोश से पूछा। खरगोश ने सारी बात बताई। मैं पेड़ के नीचे सो रहा था, वहीं धम से आसमान गिरा, चलो वहीं चलकर देखते हैं, ऐसा शेर ने कहा। सब के सब उस पेड़ के नीचे आ गए। सबने देखा, वहाँ तो बैल का फल पड़ा है। तभी वैसा ही एक और बड़ा फल गिरा, धम। खरगोश फिर चौंका और बोला, भागो, फिर गिरा आसमान। सब भागने लगे। शेर ने डांटते हुए कहा, ठहरो, कहाँ भागे जा रहे हो? ये देखो, ये तो बेल पत्तर का फल गिरा हुआ है, यही तेरा आसमान है। और सब जोर से हंसने लगे।